स्टूडेंट, आज से आपका essay 1 स्टार्ट हो रहा है। सबसे पहले हम डेट डालेंगे 31/8/21। साउंड ऑफ यू। यू का वावल्स क्या होता है? आ भी होता है और ऊ भी होता है। इसका क्या होता है? फोनिक साउंड आ और ऊ। आज हम यू की साउंड शुरू कर रहे हैं। पहले है UN। UN का क्या बना? यू का क्या है? आ। यू का फोनिक साउंड आ और एन का ना, तो क्या बन गया? अन। UN अन। हम इसके वर्ड्स लिखेंगे UN अन, BUN बन, FUN फन, RUN रन, MUN मन, GUN गन, NUN नन, SUN सन। अगला है हमारा UT अट। UT अट। BUT बट, CUT कट, NUT नट, HUT हट, PUT फुट। ठीक है, आगे इसको हम दोबारा से रिवाइज करते हैं। UN अन, BUN बन, FUN फन, RUN रन, MUN मन, GUN गन, NUN नन, SUN सन। फिर है UT अट, BUT बट, CUT कट, NUT नट, HUT हट, PUT पुट। नेक्स्ट है हमारा UG अग। UG अग। यू का फोनिक साउंड क्या है? आ और जी का क्या है? ग। UG अग, BUG बग, MUG मग, JUG जग, HUG हग, RUG रग।